अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। हेलो। हेलो। अच्छा अच्छा, मैं ये पंजाबी बाग से बोल रही थी। हाँ, पंजाबी बाग से। ममता। हाँ जी दीदी बताइए। हाँ जी भैया जी, वो अंकल को ना खांसी जुकाम हो रहा है बहुत, और थोड़ा मुंह में कड़वा कड़वा सा लग रहा है। ठीक है। हाँ जी, थकावट तो नहीं लग रही है, हल्की हल्की थकावट भी है। कितनी उम्र है? कितनी थकावट? हाँ जी। कितनी थकावट है? अच्छा, ठीक है। हाँ जी वीर जी। कितनी उम्र है? उम्र 45 से ऊपर है वीर जी। तो आप ऐसे मरे रोई आवाज में क्यों बोल रही हो? नहीं, वो थोड़ा सा डर लगता है, और कोई किस बात चीज नहीं किस है। चीज का डर लगता है? नहीं नहीं, वैसे ही। किस चीज का डर है? हमें तो नाम तो बताओ, हमें किस चीज का डर है? नहीं, आपके होते हुए नहीं है, तभी तो आपको फोन कर रही थी बार बार। अरे फिर भी कुछ तो हाँ, है, तभी तो बताओ तो सही, तभी तो मैं बोलूँ कुछ। किस बात का डर है नहीं बताओ। नहीं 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 नहीं, सिर्फ यही है। बात कर तो रहे, सामान ले रहे हैं नवरात्रि का, ऐसे तो हम्म। बस यही है, खांसी जुकाम है, थोड़ा मुंह में कड़वा कड़वा लग रहा है, और थोड़ी थका, खाने का दिल नहीं कर रहा कुछ। अच्छी बात है, 2-4 दिन खाना बच जाएगा। सही कह रहे हैं, एक ही तो हाँ खाने यार पीने तो की भी शौकीन है घर पे। इनको बोलो नवरात्रि चढ़ रहे हैं तो 9 दिन का व्रत कर लो, हाँ जी, सही कह रहे हो। उपवास कर लो, रोग हाँ जी हाँ तकलीफ का भी जी। पता नहीं चलेगा। हाँ भाई जी भाई अब उपवास कर रहे हैं, भूख नहीं लग रही तो और अच्छी बात है, इसी में उपवास भी बड़े अच्छे से हो जाएगा। हाँ जी हाँ जी, ये तो है। ऐसा घर में लौंग है, हाँ जी। 2-3 लौंग कूट के, दो हाँ 3-4 मुनक्का या किशमिश मिला के अच्छे से उबाल दो। उसमें काली मिर्च, हाँ। काला नमक, जैसे एक दो चुटकी एक काली सेकंड, मिर्च, एक सेकंड वीर जी, एक सेकंड। एक दो काली मिर्च, एक दो लौंग, अच्छा, मुनक्का, काला सोगी नमक, है वीर जी। इसको मिला के उबाल के और पिलाओ उनको 2-3 बार। अच्छा, ठीक है। ठीक है, अभी से दो ठीक तीन है। बार पिला दो चाय की तरह। और ठीक है रात वीर को जी, उनके मुंह पानी में में उबाल के। रात को उनके मुंह में कुछ भी रख देना, चाहे धनिया रख दो, चाहे जीरा रख दो, चाहे सौंफ रख दो, बोलना खाली मुंह नहीं रहना है। ठीक है। ठीक है। ठीक है वीर जी।